Hello and welcome back to my channel Fly High with Priya. In this video, I'll be discussing chapter number 4 from the book Flamingo of class 12th. The title of the chapter is The Rat Trap. In this, it is a very interesting story in which a moral lesson has been given that we can change a bad person through our good behavior. So the central character is a vagabond or a peddler whose business or whose main occupation is selling rat traps. And for making rat traps, he begs small things from farms, stores, and by collecting those things he make rat traps and then he sell them. So you can imagine that this business can't be a profitable one. इतना ज़्यादा जो है वो नहीं मिलता होगा of course उसको कि वो अपनी जो है livelihood अच्छे से चला सके. So that's why he has to depend on thievery also, and thus begging and thievery and selling is the occupation through which he keeps his body and soul together. Now one day he imagines, yeah, he thinks, as he has nothing to do, so he thinks that the whole world is a rat trap and we humans are trapped in that rat trap, and we want to escape from that rat trap but we are not able to escape. ये उसके दिमाग में जस्ट ऐसे क्लिक करता है. Though it's a very big statement and it's quite true also, na? So what happens now, he was moving on the road and as dark, it is about to get dark, that's why he seeks shelter. He jo hai goes to a grey cottage and he asks the man that, I want to stay there, can you just help me, na? So that crofter who was alone, whose wife has died, and he heartily welcomes that person, na? He's happy that I'll have some company, so he welcomes him. और उसको food देता है, खाना देता है, porridge dinner में, tobacco देता है, फिर उसके बाद they play cards, and he even tells that he used to work in Remso Ironworks, but now as he is old, he has retired, and now the जो livelihood के लिए he has kept a cow and he has got 3 kroners from that cow by milking that cow or selling that milk, है ना? So he has जो है he has now 30 kroners and he even goes forward and जो वहाँ पे window pane था वहाँ पे एक pouch था, pouch में से पैसे 30 जो kroners से वो निकाल के उसको दिखाता भी है. And you know it's quite surprising that आप किसी stranger को अपनी जो है ये personal चीजें ऐसे दिखा रहे हो, but that person जो है वो बहुत trust करता है and he just shows that money, you can say. Then they talk and they play and they sleep. Finally they sleep. Now next morning that man has to go for milking the cows and वो जो है वो सोता रहता है old man. Then after having food और वो जो है crofter को जाना है, so old man को भी जाना है जैसे अगले दिन. So they both जो है अपना lock करते हैं cottage को और चले जाते हैं. That old man, what he does, he returns and he goes near that window, opens that window और वहाँ से जो pouch है उसमें से 30 kroners निकाल लेता है. Basically what he does, thievery. Now he thinks that I can't take the road, है ना? Because police जो है वो मुझे पकड़ सकती है, can grab me. That's why he takes the path of forest, है ना? He goes into forest and as he is not aware of the, you can say paths, that's why he is misleaded. And he's not able to find anything. That's why what happens? कि वो क्या है? वो ये सोचता है कि I have been trapped in a rat trap. मतलब जो ये सोचता है ना कि world एक rat trap है और मैं भी उसी rat trap में अब फंस गया हूँ. Because मुझे कोई ऐसा मिल नहीं रहा कि what should I do in this situation? कि डर भी लग रहा है, कहीं जा भी नहीं सकता. कुछ अभी इतनी ठंड में उसको जैसे December last December चल रहा है, late December चल रहा है. So ऐसी कोई place भी नहीं है जहाँ वो hide कर ले अपने आप को, है ना? So he is very distressed. So he was sitting जो है near the tree and was thinking, जो उसको sounds सुनाई देती हैं, he thinks कि पास ही कुछ है and I should try and take shelter from there, है ना? So he goes there and it was Remso Ironworks. There he thinks that I will stay there because जो ऐसे हैं कि उस time में nobody refuses कि आप यहाँ नहीं रह सकते, है ना? Ironworks में. So he goes there and he was sitting there. Even the blacksmith, he doesn't say anything. उसको hi hello कुछ नहीं किया, उसको ये भी नहीं बोला क्यों आया है क्या नहीं है. बस he was sitting there and was about to sleep. Suddenly what happens? Iron master, जो उसका Remso का जो owner है, he comes and he sees this old man. And as he was in red clothes और beard भी बहुत लंबी थी, so he is not able to recognize him. But he takes him another person,
कैप्टन स्टेल, कैप्टन वॉन स्टेल. सो उसको जो है वो एक कैप्टन जो है वो मान लेता है एंड ही सेज कि ओ व्हाट व्हाट गॉड हैज डन टू यू, है ना, ये ऐसा कैसे हो गया. सो गोल्ड मैन है, समझ नहीं पाता कि हो क्या रहा है, बट वो रिफ्यूज भी नहीं करता है कि आई एम नॉट दैट कैप्टन, तुमने मुझे गलत ले लिया है ना. तो वो जो ओनर है वो उसको बोलता है कि यू जस्ट कम विद मी, आप मेरे घर रहो, कल क्रिसमस है, वील सेलिब्रेट इट टुगेदर. बट दैट मैन रिफ्यूजेस और वो बहुत इंसिस्ट करता है आयरन मास्टर, बट स्टिल वो जो आदमी जो ओल्ड मैन है ही इज नॉट रेडी टू गो विद हिम. सो ही लेट्स नाउ ही सेंस हिज डॉटर, ही सेंस हिज डॉटर एडला विल्मिंगसन एंड शी इज नॉट दैट गुड लुकिंग गर्ल, बट या शी इज वेरी पोलाइट. शी कम्स देयर एंड मीट्स दैट जो है ओल्ड मैन एंड शी परसुएड्स दैट प्लीज यू कम, वील सेलिब्रेट क्रिसमस ईव टुगेदर बिकॉज देर आर नो गेस्ट्स, माई फादर विल बी हैप्पी, ही विल बी हैप्पी टू स्पेंड क्रिसमस विद यू, ऐसे करके. सो दे बोथ जो है वो जो कन्विंस हो जाता है एंड दे बोथ गो टू द हाउस. नाउ दैट हाउस वॉज वेरी ब्यूटिफुल और ये सारी चीज़ें हैं, उसको सारी चीज़ें दिया जाता है, उसको क्लीन नहलाया जाता है कि आप नहा लो और ये सब शेव वेव कर लो. सो जो उसकी डॉटर है वो यही कहती है कि क्या हो गया इस इंसान को, है ना. सो जो उसका फादर कहता है कि ही लुक गुड व्हेन उसका सारी नए कपड़े पहन लेगा और अपनी शेव वेव कर लेगा तो ही लुक गुड, है ना. सो वो सब चीज़ें हो जाती हैं. फाइनली जब वो शेव करके आता है तो आयरन मास्टर को पता चलता है दैट दैट इज नॉट कैप्टन वॉन स्टेल, कि ये जो है ये कोई और है. सो वो ये कहते हैं कि यू आर नॉट दैट मैन. सो ओल्ड मैन कहता है कि तुमने मुझे रॉन्ग जो है लिया था. मैं तो वो बोलता है कि तुमने मुझे करेक्ट भी तो नहीं किया. सो वो बोलता है कि मैंने नहीं किया ऐसे, मतलब ऐसा एक सिचुएशन आ जाती है, बहुत वियर्ड सी सिचुएशन हो जाती है. बट दैट जो गर्ल है वो यही कहती है कि इट इज क्रिसमस, सो फादर यू जस्ट अलाउ हिम टू स्टे हेयर ओनली, कि वील सेलिब्रेट आर क्रिसमस विद हिम, है ना. सो ऐसा होके वो इंसान जो वो ओल्ड मैन है वो यहीं रह जाता है. फिर अगले दिन जो है वो क्रिसमस है, वहां पे वो उठता है, खाना खाता है अगेन. जो पूरा दिन वो क्या करता है क्रिसमस वाले दिन, जस्ट सोता रहता है. मींस ही वाज सो टायर्ड, वो अपनी एक तरह से मतलब इतना कंफर्टेबल उसको सब कुछ, बेड बेड वॉर्म सब मिल रहा था. सो ही जस्ट ईट्स फूड एंड स्लीप्स, है ना, पूरी आफ्टरनून वही करता है. इन द इवनिंग ऑल्सो वेन सेलिब्रेशन है स्टार्टेड देन ऑल्सो वो बहुत जल्दी सोने चला जाता है. नेक्स्ट डे जो ओल्ड मैन सॉरी आयरन मास्टर है एंड उसकी डॉटर है वो क्रिसमस सेलिब्रेशंस के लिए जाते हैं चर्च में, मतलब कुछ गिफ्ट्स विफ्ट देने के लिए. एंड देयर दे फाइंड या दे कम टू नो दैट एन ओल्ड मैन जो हैज कमिटेड अ थाइवरी एंड ही हैज स्टोलन 30 क्रोनर्स फ्रॉम क्रॉफ्टर. एंड दे आर वेरी यू कैन से शॉक्ड कि ओ अच्छा ये तो ऐसा इंसान तो हमारे घर में है. सो वो जल्दी जल्दी आते हैं अपने घर में, है ना. सो वो देखते हैं, पूछते हैं अपने नौकर से, सर्वेंट से कि कहाँ है वो ओल्ड मैन. सो ही सेज कि ही हैज ऑलरेडी लेफ्ट. तो वो लोग ये सोचते हैं क्या क्या उठा के ले गया होगा पता नहीं, है ना. सो उसको जो है सर्वेंट एक लेटर देता है दैट दैट ओल्ड मैन हैज लेफ्ट अ लेटर फॉर यू, है ना, उस गर्ल के लिए. सो उसमें एक रैट ट्रैप निकलता है और उसके अंदर 30 क्रोनर्स होते हैं. एंड उसमें ओल्ड मैन सेज कि आई एम थैंकफुल टू यू दैट आपने मेरी हेल्प की इस रैट ट्रैप से निकलने के लिए, जिस रैट ट्रैप में मैं फंस गया था, है ना. सो योर गुडनेस हैज चेंज्ड मी. और वो जो है लास्ट में कर कहता है योर फ्रेंडली कैप्टन वॉन स्टे. उससे पहले ये भी था कि जो उसको फूड के साथ साथ जो गर्ल है वो ये कहती है कि यू कैन कीप दीज क्लोथ्स, जो मैंने क्लोथ्स दिए हैं ना वो आप अपने पास रख सकते हैं और जब भी आपको मन करे तो आप कभी भी हमारे घर, मतलब अगली क्रिसमस या उससे भी अगली क्रिसमस हमारे साथ मिल के मना सकते हैं, है ना. सो यू कैन कम एवरी ईयर. सो ऐसा भी वो करती है. तो इतनी गुडनेस शो की उस गर्ल ने डिस्पाइट शी वाजंट नोइंग हु इज ही, है ना. एंड बिकॉज ऑफ हर गुडनेस दैट मैन जो है चेंज्ड, हिज हार्ट चेंज्ड एंड वॉट एवर ही हैज डन यू कैन से बैड टू अ पर्सन ही रिपेंट्स यू कैन से एंड ही सेज सॉरी एंड ही थिंक्स दैट ही विल नॉट डू दैट थिंग अगेन इन हिज लाइफ, है ना. दैट गुडनेस जो है उसको चेंज्ड पर्सन जो है बना देता है या बनाने की कोशिश करता है, या इतना ज्यादा उस इंसान को गिल्टी फील होता है कि वॉट आई हैव डन टू दैट पर्सन, उसने भी मुझे इतनी गुडनेस से वहां रखा था एंड आई शुड नॉट डू दैट. तो गुडनेस ने ही एक गंदे इंसान को या बुरे इंसान को चेंज कर दिया है ना. सो दिस वॉज दी समरी ऑफ दी स्टोरी द रैट ट्रैप. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. आई होप दैट इट इज वेरी मच क्लियर टू यू. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. जाने से पहले सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा. टिल देन बाय बाय.